जी आप इस दवाई के बारे में कुछ बता रहे थे। हाँ जी, बहुत अच्छी दवाई है खांसी के लिए। मैंने खुद इस्तेमाल करी, 15-20 जनों को तो मैंने खुद बताई, जिनका सब ने कहा कि खांसी बिल्कुल सही है। अच्छा और अभी भी मैं लेना आया हूँ, ये भी किसी और की है, मेरी अपनी नहीं है। अच्छा अच्छा। और को दूंगा ले अच्छा जाकर। किसी और को दोगे। हाँ। और वो अपना लड़की वाला बता रहे थे जो आप। लड़की को खांसी थी, मतलब हो गए 5-6 साल हो गए। अच्छा तब खांसी थी, बहुत ज्यादा इंजेक्शन भी लगवा लिया, तब भी सही नहीं हुई। अच्छा। और उसके बाद फिर हमने ये मिली किसी से, हाँ तो वो दी 3 चम्मच। उन अच्छा 3 चम्मच में आराम होगा। अच्छा 3 चम्मच खाली थी। हाँ, उसी से आराम हो उसी गया। से आराम होगा। तो अब बताते हो दूसरों को आप। हाँ। चलो ठीक है, थैंक यू।